पतझड़ की शांत शाम में नन्ही बिल्ली सुनसान पार्क में अपनी माँ को ढूंढ रही थी। हर गुजरते चेहरे में उसे वही परिचित एहसास खोजने की कोशिश करती, लेकिन हर बार निराशा हाथ लगती। ठंडी जमीन पर बैठे उसके छोटे पंजे सुन्न हो रहे थे और हल्की भूख उसे और कमजोर बना रही थी। आसपास बच्चे खेले, साइकिलें गुजरी, पत्ते हवा में उड़े, पर किसी ने ध्यान नहीं दिया। अंधेरा गहराया तो बिल्ली की आवाज़ थमने लगी। तभी एक औरत लुकी, पास बैठी और प्यार से हाथ बढ़ाया। उस स्पर्श में अपनापन था। उस रात बिल्ली को माँ मिल गई, इंसानी रूप में।